कराची के इलाका लियारी से दहशत गर्दी की मुतादिद कार्रवाइयों में मुलव्विस मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया। इंतहाई मतलूब मुलजिम अख्तर उर्फ अक्कू उर्फ बंगाली का ताल्लुक कलदम बलोच लिबरेशन फ्रंट से है। मुलजिम अपने साथी फराज उर्फ गंज बलोच के साथ मिलकर मुतादिद हसास मकामात की रैकी करने और वीडियोज बनाने में मुलव्विस रहा है। तफसीलात जानेंगे समीर कुरैशी से। जी समीर, क्या तफसीलात हैं? पाकिस्तान रेंजर्स और सीटीडी ने मुश्तरका कार्रवाई की है और लियारी से बीएलएफ का इंतहाई मतलूब दहशतगर्द अख्तर अक्कू और बंगाली को गिरफ्तार करके असला बरामद किया है। मुलजिम 2019 से बीएलएफ का फाल रुकन है। हसास मुकामात की रैकी और वीडियोज बनाने में मुलविस है। 2021 में चाइनीज नेशनल पर हमले का भी एतराफ किया है। शाहिद जहरी और अकरम साहिदी जो सहाफी थे उन पर हमलों की मंसूबाबंदी में शरीक रहा। हक चौकी पर होने वाले बम धमाकों में मुलविस होने का भी इंकशाफ किया है, जबकि मजीद अहम इंकशाफात की तवक्को भी है। केस को सीटीडी के हवाले कर दिया गया है, जहां मजीद छानबीन की जा रही है। तफसीलात बता रहे थे समीर कुरैशी, आपका शुक्रिया।